नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी। आज आपके सामने ये बहुत बड़ी न्यूज अपडेट है। जिनका हाईकोर्ट एलडीसी के अंदर सिलेक्शन हो गया उनके लिए बहुत बड़ी न्यूज है कि आपका टेस्ट होने वाला है, टाइपिंग टेस्ट, वो कौन सी तारीख को, कब, कहां पे, कैसे होगा, वो सारी जानकारी आज इस नोटिस के अंदर देखेंगे। ये नोटिस आज का ही जारी हो रखा है 11/5/2023 को, आज का अभी जारी हुआ है, मैंने आपको बता दिया है। और इसके अंदर ये टाइम शेड्यूल दे रखा है। उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ, आप किसी भी भर्ती की आगे की तैयारी कर रहे हैं, आप टाइपिंग कर रहे हैं, तो आपको टाइम नहीं है राजस्थान जीके के नोट्स बनाने की, तो आप राजस्थान जीके के नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है। आपके सामने मात्र 299 रुपये के अंदर राजस्थान भूगोल, कला, संस्कृति, इतिहास, पॉलिटी संपूर्ण हस्तलिखित नोट्स उपलब्ध है ORJAT एप्लीकेशन पे। लिंक डिस्क्रिप्शन दे रखा है, डाउनलोड कर लीजिए जाके। अब देखते हैं, देखिएगा टाइम दे रखा है 26/5/2022 को, सॉरी 26/5/2023 को फर्स्ट शिफ्ट में 12 बजे से यहाँ पे दे रखा है। ये फॉर्म नंबर है, रोल नंबर यहाँ पे दे रखा है। इस रोल नंबर से इस रोल नंबर तक इस डेट को हो जाएगा फर्स्ट में, या 9 बजे से ये इस रोल नंबर से, और 27 तारीख को सेकंड शिफ्ट में ये दे रखा है। इस हिसाब से थर्ड शिफ्ट में, और यह आप नोट कर लीजिएगा, ये मैंने टेलीग्राम पे भेज दिया है। टेलीग्राम का नाम ORJAT नाम से, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन दे रहा हूँ, जल्दी से जाइए और ये नोट कर लीजिए। आपका रोल नंबर इसके अंदर आता है, तो आप जल्दी से जाइए, और सिलेक्शन हो गया आपका तो आपका रोल नंबर देख के अपना टाइपिंग तैयारी शुरू कर दीजिए। टाइपिंग तैयारी आपने करी होगी, नहीं की है तो आज ही ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि अभी 26 तारीख 11 तारीख काफ़ी दिन पड़े हैं आपके पास में, आपके सामने अभी तक 10 से 15 दिन पड़े हैं। तो इस दिनों के अंदर आप अच्छे से तैयारी का स्कोर बढ़ा सकते हैं, टाइपिंग टेस्ट की स्पीड बढ़ा सकते हैं, तो आपका हो जाएगा पूरा सिलेक्शन। पक्का वादा है आपके साथ कि आपका सिलेक्शन श्योर होगा। आपने पेपर पास किया, आपको बहुत बहुत बधाइयाँ, और आप आगे की तैयारी जारी रखें और टाइपिंग टेस्ट पास करिएगा, फिर आपका सिलेक्शन फाइनली हो जाएगा। वीडियो अच्छा लगा लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय हिंद, जय भारत।